आज मैं बना रही हूँ एक स्पेशल मिठाई, वो भी अपने स्पेशल भाई के लिए। तो सबसे पहले हमने काजू लिया, उसको ग्राइंडर में अच्छे से पीस फिर लिया। हमने एक साइड कढ़ाई में 2 कप चीनी, 4 कप पानी डालकर एक अच्छी सी चाशनी बना दी। जब चाशनी तैयार हो गई, उसमें काजू का पाउडर अच्छे से मिक्स कर लिया जब तक वो थोड़ा-सा टाइट ना हो अब जाए। इस मिक्सचर को हम इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देंगे और अलग-अलग कलर मिक्स कर देंगे, जैसे कि येलो, रेड, ग्रीन। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर हम लड्डू की शेप बनाएँगे और एक-एक करके उसमें ऊपर फिल कर देंगे। ऊपर से मिठाई को भी अच्छे से डेकोरेट कर लेंगे। सबसे पहले कान्हा जी को भोग लगाएँगे और उनको भी राखी बाँधेंगे। फिर अपने भाई को। यही था आज का दिन रक्षाबंधन का। थैंक यू, बाय।